अभी तक उठे नहीं? 8 बज गए। नाश्ता बना दिया, जल्दी रेडी होकर आओ। जानवी बेटा। हाँ पापा। बेटा चलो स्कूल के लिए लेट हो रहा है। पापा तबीयत खराब है मेरी। ठीक है। सर पे तेरे उलझनों के जो ये प्रीति जल्दी नाश्ता लाओ तो। टोला हमको दे जानवी कहाँ? स्कूल नहीं जाना? अरे उसकी तबीयत खराब है। तबीयत खराब है? तेरी नींदें अपने नाखून से नोच ले। जानवी, जानवी, जानवी। चलते चूल्हे में तू झोंक এই বৃদ্ধ বাবার জন্য কে লাইক সাবস্ক্রাইব করবে? জানি ভালোবাসার মানুষ হলে লাইক সাবস্ক্রাইব করতে। जिंदगी के सुनो, हाँ ऊपर आओ जल्दी। दादा है ब्लैक में क्या हुआ? चलो। खुशियों का पिटारा रे।